बारिश में कैसे पैसे कमाए जा सकते हैं आज मैं आपको बताता हूँ। वैसे मैं पहले गरीबों को अमीर बनाऊंगा, फिर अमीरों को और अमीर बनाऊंगा इंशाल्लाह। आपने जाना है पकौड़ों वाली दुकान में। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं? ठीक है, मज़े में। यार उस्ताद जी, ये जो पकौड़े हैं इसमें आपको माशाल्लाह आधा मुनाफा हो जाता है तकरीबन। तो एक काम करते हैं, मैं आपके पकौड़े बेचता हूँ, जिस तरह भी बेचूँ, तो जो आपको आधा मुनाफा बचता है ना पकौड़ों से, सेल में से आधा जो बचता है उसमें से आधा आप मुझे दे देना। आपका भी फायदा, मेरा भी फायदा, आप माल ज्यादा करो अपना। ठीक है, आप मुझे डलवा दो, कम से कम 2-3 हज़ार के डलवा दो। 3,000 के पकौड़े दे दे। उस्ताद जी ये मुझे मिल गए, लेकिन बताएं कि कितने देने हैं, कैसे देने हैं? आप एक मुट्ठी लेना, 50-60 रुपए का आ जाते हैं। एक मुट्ठी नॉर्मल करके या पूरी फुल? नॉर्मल। नॉर्मल करके। इस तरह के जो लोग एंजॉय कर रहे होते हैं ना बैठे हुए बारिश में, ये बैठे हुए, तो वो लोग आपसे खरीदेंगे पकौड़े। एक बच्चा आपने साथ ले लेना हेल्पर। सही बताया, मौसम प्यारा है, पकौड़े का दिल चाह रहा है, नहीं चाह रहा? बिल्कुल अच्छा मौसम है। 50 रुपए और 100 रुपए के हैं, कितने चाहिए? 50 के। 50 के, ठीक है, ये ले जाना आप 50 रुपए। जबरदस्त मौसम है यार। आइडिया कैसे लगा घर में आके पकोड़े? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, मौसम प्यारा है, पकोड़े तो बनते हैं। बिल्कुल। कितने दूं, 50 के, 100 के? 50 के। बेटा 50 के बनाओ। नहीं जी, मेहरबानी मेहरबानी, 50 रुपये बिक गया जी, हमारा मुनाफा दो। ये छोटे 200 तुम्हारे, मजे करो।